चालाक खरगोश और घमंडी शेर। एक घने जंगल में एक शेर रहता था। उसे अपनी ताकत पर बहुत घमंड था। वह हर जानवर को डराता और कहता, मुझसे बड़ा और ताकतवर कोई नहीं। जंगल के जानवर बहुत परेशान थे। एक दिन एक छोटे से खरगोश ने शेर को सबक सिखाने की ठानी। खरगोश शेर के पास गया और बोला, महाराज, जंगल में एक दूसरा शेर आ गया है। वह कहता है कि वही जंगल का असली राजा है। यह सुनकर शेर गुस्से से लाल हो गया। उसने कहा, मुझे अभी उसके पास ले चलो। खरगोश उसे एक पुराने कुएं के पास ले गया। कुएं में पानी साफ था। शेर ने अंदर झांका तो उसे अपनी ही परछाई दिखाई दी। शेर गरजा तो कुएं से उसकी आवाज गूंज कर वापस आई। शेर को लगा कि दूसरा शेर उसे चुनौती दे रहा है। गुस्से में आकर वह कुएं में कूद पड़ा, लेकिन वहां कोई दूसरा शेर नहीं था। शेर पानी में गिर गया और बड़ी मुश्किल से बाहर निकला। उसे अपनी गलती का एहसास हुआ। उसने घमंड छोड़ दिया और जंगल के सभी जानवरों से माफी मांगी। उस दिन के बाद जंगल में सभी खुशी खुशी रहने लगे। सीख: घमंड का सिर हमेशा नीचा होता है। चालाक खरगोश और घमंडी शेर। एक घने जंगल में एक शेर रहता था। उसे अपनी ताकत पर बहुत घमंड था। वह हर जानवर को डराता और कहता, मुझसे बड़ा और ताकतवर कोई नहीं। जंगल के जानवर बहुत परेशान थे। एक दिन एक छोटे से खरगोश ने शेर को सबक सिखाने की ठानी। खरगोश शेर के पास गया और बोला, महाराज, जंगल में एक दूसरा शेर आ गया है। वह कहता है कि वही जंगल का असली राजा है। यह सुनकर शेर गुस्से से लाल हो गया। उसने कहा, मुझे अभी उसके पास ले चलो। खरगोश उसे एक पुराने कुएं के पास ले गया। कुएं में पानी साफ था। शेर ने अंदर झांका तो उसे अपनी ही परछाई दिखाई दी। शेर गरजा तो कुएं से उसकी आवाज गूंज कर वापस आई। शेर को लगा कि दूसरा शेर उसे चुनौती दे रहा है। गुस्से में आकर वह कुएं में कूद पड़ा, लेकिन वहां कोई दूसरा शेर नहीं था। शेर पानी में गिर गया और बड़ी मुश्किल से बाहर निकला। उसे अपनी गलती का एहसास हुआ। उसने घमंड छोड़ दिया और जंगल के सभी जानवरों से माफी मांगी। उस दिन के बाद जंगल में सभी खुशी खुशी रहने लगे। सीख: घमंड का सिर हमेशा नीचा होता है। चालाक खरगोश और घमंडी शेर। एक घने जंगल में एक शेर रहता था। उसे अपनी ताकत पर बहुत घमंड था। वह हर जानवर को डराता और कहता, मुझसे बड़ा और ताकतवर कोई नहीं। जंगल के जानवर बहुत परेशान थे। एक दिन एक छोटे से खरगोश ने शेर को सबक सिखाने की ठानी। खरगोश शेर के पास गया और बोला, महाराज, जंगल में एक दूसरा शेर आ गया है। वह कहता है कि वही जंगल का असली राजा है। यह सुनकर शेर गुस्से से लाल हो गया। उसने कहा, मुझे अभी उसके पास ले चलो। खरगोश उसे एक पुराने कुएं के पास ले गया। कुएं में पानी साफ था। शेर ने अंदर झांका तो उसे अपनी ही परछाई दिखाई दी। शेर गरजा तो कुएं से उसकी आवाज गूंज कर वापस आई। शेर को लगा कि दूसरा शेर उसे चुनौती दे रहा है। गुस्से में आकर वह कुएं में कूद पड़ा, लेकिन वहां कोई दूसरा शेर नहीं था। शेर पानी में गिर गया और बड़ी मुश्किल से बाहर निकला। उसे अपनी गलती का एहसास हुआ। उसने घमंड छोड़ दिया और जंगल के सभी जानवरों से माफी मांगी। उस दिन के बाद जंगल में सभी खुशी खुशी रहने लगे। सीख: घमंड का सिर हमेशा नीचा होता है। चालाक खरगोश और घमंडी शेर। एक घने जंगल में एक शेर रहता था। उसे अपनी ताकत पर बहुत घमंड था। वह हर जानवर को डराता और कहता, मुझसे बड़ा और ताकतवर कोई नहीं। जंगल के जानवर बहुत परेशान थे। एक दिन एक छोटे से खरगोश ने शेर को सबक सिखाने की ठानी। खरगोश शेर के पास गया और बोला, महाराज, जंगल में एक दूसरा शेर आ गया है। वह कहता है कि वही जंगल का असली राजा है। यह सुनकर शेर गुस्से से लाल हो गया। उसने कहा, मुझे अभी उसके पास ले चलो। खरगोश उसे एक पुराने कुएं के पास ले गया। कुएं में पानी साफ था। शेर ने अंदर झांका तो उसे अपनी ही परछाई दिखाई दी। शेर गरजा तो कुएं से उसकी आवाज गूंज कर वापस आई। शेर को लगा कि दूसरा शेर उसे चुनौती दे रहा है। गुस्से में आकर वह कुएं में कूद पड़ा, लेकिन वहां कोई दूसरा शेर नहीं था। शेर पानी में गिर गया और बड़ी मुश्किल से बाहर निकला। उसे अपनी गलती का एहसास हुआ। उसने घमंड छोड़ दिया और जंगल के सभी जानवरों से माफी मांगी। उस दिन के बाद जंगल में सभी खुशी खुशी रहने लगे। सीख: घमंड का सिर हमेशा नीचा होता है। चालाक खरगोश और घमंडी शेर। एक घने जंगल में एक शेर रहता था। उसे अपनी ताकत पर बहुत घमंड था। वह हर जानवर को डराता और कहता, मुझसे बड़ा और ताकतवर कोई नहीं। जंगल के जानवर बहुत परेशान थे। एक दिन एक छोटे से खरगोश ने
शेर को सबक सिखाने की ठानी। खरगोश शेर के पास गया और बोला, महाराज, जंगल में एक दूसरा शेर आ गया है। वह कहता है कि वही जंगल का असली राजा है। यह सुनकर शेर गुस्से से लाल हो गया। उसने कहा, मुझे अभी उसके पास ले चलो। खरगोश उसे एक पुराने कुएं के पास ले गया। कुएं में पानी साफ था। शेर ने अंदर झांका तो उसे अपनी ही परछाई दिखाई दी। शेर गरजा तो कुएं से उसकी आवाज गूंज कर वापस आई। शेर को लगा कि दूसरा शेर उसे चुनौती दे रहा है। गुस्से में आकर वह कुएं में कूद पड़ा, लेकिन वहां कोई दूसरा शेर नहीं था। शेर पानी में गिर गया और बड़ी मुश्किल से बाहर निकला। उसे अपनी गलती का एहसास हुआ। उसने घमंड छोड़ दिया और जंगल के सभी जानवरों से माफी मांगी। उस दिन के बाद जंगल में सभी खुशी खुशी रहने लगे। सीख: घमंड का सिर हमेशा नीचा होता है। चालाक खरगोश और घमंडी शेर। एक घने जंगल में एक शेर रहता था। उसे अपनी ताकत पर बहुत घमंड था। वह हर जानवर को डराता और कहता, मुझसे बड़ा और ताकतवर कोई नहीं। जंगल के जानवर बहुत परेशान थे। एक दिन एक छोटे से खरगोश ने शेर को सबक सिखाने की ठानी। खरगोश शेर के पास गया और बोला, महाराज, जंगल में एक दूसरा शेर आ गया है। वह कहता है कि वही जंगल का असली राजा है। यह सुनकर शेर गुस्से से लाल हो गया। उसने कहा, मुझे अभी उसके पास ले चलो। खरगोश उसे एक पुराने कुएं के पास ले गया। कुएं में पानी साफ था। शेर ने अंदर झांका तो उसे अपनी ही परछाई दिखाई दी। शेर गरजा तो कुएं से उसकी आवाज गूंज कर वापस आई। शेर को लगा कि दूसरा शेर उसे चुनौती दे रहा है। गुस्से में आकर वह कुएं में कूद पड़ा, लेकिन वहां कोई दूसरा शेर नहीं था। शेर पानी में गिर गया और बड़ी मुश्किल से बाहर निकला। उसे अपनी गलती का एहसास हुआ। उसने घमंड छोड़ दिया और जंगल के सभी जानवरों से माफी मांगी। उस दिन के बाद जंगल में सभी खुशी खुशी रहने लगे। सीख: घमंड का सिर हमेशा नीचा होता है। चालाक खरगोश और घमंडी शेर। एक घने जंगल में एक शेर रहता था। उसे अपनी ताकत पर बहुत घमंड था। वह हर जानवर को डराता और कहता, मुझसे बड़ा और ताकतवर कोई नहीं। जंगल के जानवर बहुत परेशान थे। एक दिन एक छोटे से खरगोश ने शेर को सबक सिखाने की ठानी। खरगोश शेर के पास गया और बोला, महाराज, जंगल में एक दूसरा शेर आ गया है। वह कहता है कि वही जंगल का असली राजा है। यह सुनकर शेर गुस्से से लाल हो गया। उसने कहा, मुझे अभी उसके पास ले चलो। खरगोश उसे एक पुराने कुएं के पास ले गया। कुएं में पानी साफ था। शेर ने अंदर झांका तो उसे अपनी ही परछाई दिखाई दी। शेर गरजा तो कुएं से उसकी आवाज गूंज कर वापस आई। शेर को लगा कि दूसरा शेर उसे चुनौती दे रहा है। गुस्से में आकर वह कुएं में कूद पड़ा, लेकिन वहां कोई दूसरा शेर नहीं था। शेर पानी में गिर गया और बड़ी मुश्किल से बाहर निकला। उसे अपनी गलती का एहसास हुआ। उसने घमंड छोड़ दिया और जंगल के सभी जानवरों से माफी मांगी। उस दिन के बाद जंगल में सभी खुशी खुशी रहने लगे। सीख: घमंड का सिर हमेशा नीचा होता है।